गले की खिचखिच से परेशान हो गया है कफ और सांस लेने में हो रही है समस्या, लेकिन ये नहीं पता कि कौन सी मेडिसिन लें जिससे कि आप इससे छुटकारा पा सकें। सो डोंट वरी, इस वीडियो में आपको यही बताया जाएगा कि कौन सी क्लास ऑफ ड्रग की मेडिसिन आप इसको ट्रीट करने के लिए यूज़ कर सकते हैं। वो ड्रग या मेडिसिन जिनके नेम के एंड में ल्यूकास्ट आता है, लाइक मॉन्टेल्यूकास्ट, ज़ेफिल्यूकास्ट, वैनल्यूकास्ट, ये इसको ट्रीट करने के लिए यूज़ होती हैं। एंड इन मेडिसिन की क्लास ऑफ ड्रग ल्यूकोट्रीन रिसेप्टर्स एंटागोनिस्ट होता है, यानी ये लोग ल्यूकोट्रीन एंटागोनिस्ट होते हैं और हम इनको एंटी ल्यूकोट्रीन भी कह सकते हैं। ये सिस्टीनी ल्यूकोट्रीन रिसेप्टर को इनहिबिट करके अपना इफेक्ट दिखाते हैं। इन मेडिसिन को हम कौन सी डिजीज़ को ट्रीट करने के लिए यूज़ कर सकते हैं आप वो जान लेते हैं। जैसे कि अगर आपको कफ हो गया है तो आप उसमें यूज़ कर सकते हैं, और अगर आपको सांस लेने में समस्या हो रही है यानी ब्रीदिंग प्रॉब्लम है, कोई ब्रीदिंग डिजीज़ है तो आप उसमें ले सकते हैं, लाइक ब्रोंकियल अस्थमा, सीओपीडी, ब्रोंकोकॉन्स्ट्रिक्शन एंड मास्ट सेल डिसऑर्डर। इन सब डिसीज़ में आप इनको यूज़ कर सकते हैं। ऐसी और नॉलेजेबल वीडियो देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। टिल देन कीप एक्सप्लोरिंग एंड कीप लर्निंग।